नमस्कार, मैं संगीता श्रीवास्तव वाराणसी शहर से। किन्नौर अब तक मंच पे अपनी लाइव प्रस्तुति के लिए उपस्थित हुई हूँ। सभी आदरणीय मित्रजनों का, साहित्यकारों का मैं हार्दिक अभिनंदन कर रही हूँ। आप सब इस मंच से जुड़ें और मेरा उत्साहवर्धन करें, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अपनी रचनाएं लेकर प्रस्तुत रही हूँ। बहुत बहुत आभार आपका सर। मैं सबसे पहले सरस्वती वंदना कर रही हूँ। हे वीणा वादिनी माँ वरदे, हे वीणा वादिनी माँ वरदे, शत शत नमामि तेरे चरणों में, शत शत नमामि तेरे चरणों में, हे वीणा वादिनी माँ वरदे। कर दूर अंधेरे और अंदर, कर दूर अंधेरे और अंदर, भर दे प्रकाश के नवल किरण, भर दे प्रकाश के नवल किरण, नवगीत सजा दे होठों पे, नवगीत सजा दे होठों पे, नवताल छंद और राग नवल, नवताल छंद और राग नवल, कर की वीणा झंकृत कर दे, कर की वीणा झंकृत कर दे, झंकार उठे उर्मे मेरे, झंकार उठे उर्मे मेरे, हे वीणा वादिनी माँ वरदे, हे वीणा वादिनी माँ वरदे। बहुत बहुत आभार आपका सर। साहसशील हृदय भर दे, साहसशील हृदय भर दे, त्याग तपोमय जीवन दे, साहसशील हृदय भर दे, त्याग तपोमय जीवन दे, हम लव कुश ध्रुव प्रहलाद बने, हम लव कुश ध्रुव प्रहलाद बने, मानवता का त्रास हरे, मानवता का त्रास हरे, हम गार्गी अपालापन, हम गार्गी अपालापन, बेदरिचा का गान करें, बेदरिचा का गान करें, आशीष के ज्योतिर्मय निर्झल, आशीष के ज्योतिर्मय निर्झल, कर कमलों से माँ वर्षा दे, कर कमलों से माँ वर्षा दे, हे वीणा वादिनी माँ वरदे, हे वीणा वादिनी माँ वरदे, हे वीणा वादिनी माँ वरदे। बहुत बहुत धन्यवाद। एक और रचना मैं प्रस्तुत कर रही हूँ माँ की स्तुति में। हे श्वेत वसना हे शुभ्रवर्णा, हे श्वेत वसना हे शुभ्रवर्णा, सजे सुर कोई काल तुम बिन नहीं माँ, हे श्वेत वसना हे शुभ्रवर्णा, सजे सुर न कोई तुम बिन उमा, सजे सुर कोई ताल तुम बिन न माँ, तुम सर्वसिद्धि अचिंत्य रूपा, हे सर्वसिद्धि अचिंत्य रूपा, करूँ क्या मैं गुणगान हे दिव्य रूपा, करूँ क्या मैं गुणगान हे दिव्य रूपा, हे श्वेत वसना हे शुभ्रवर्णा, तेरे नाम उच्चारण मात्र से माँ, तेरे नाम उच्चारण मात्र से माँ, कोई यज्ञ निर्विघ्न हो जाए पूरा,
कोई यज्ञ निर्विघ्न हो जाए पूरा। हे श्वेत वसना हे शुभ्र वर्णा, सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। तुम ही हो वो विद्या जो मोक्ष देती, तुम ही हो वो विद्या जो मोक्ष देती। तुम ही वेद चारो माँ ज्ञान स्वरूपा, तुम ही वेद चारो माँ ज्ञान स्वरूपा, तुम ही वेद चारो माँ ज्ञान स्वरूपा। हे श्वेत वसना हे शुभ्र वर्णा, सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। तुम ही मेधा शक्ति, तुम ही मेधा शक्ति सब शास्त्रों की, तुम ही मेधा शक्ति माँ सब शास्त्रों की। प्रखर बुद्धि कर दो मेरी बुद्धि माता, प्रखर बुद्धि कर दो मेरी बुद्धि माता। हे श्वेत वसना हे शुभ्र वर्णा, सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। आभा मई माँ तुम ही अंबिका हो, आभा मई माँ तुम ही अंबिका हो। अष्ट सिद्धियों नवनिधियों की दाता, अष्ट सिद्धियों नवनिधियों की दाता। हे श्वेत वसना हे शुभ्र वर्णा, सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। नयन देखता है माँ एक सपना, नयन देखते हैं माँ बस एक सपना। चले लेखनी माँ चले लेखनी अनवरत, चले लेखनी अनवरत मेरी माता, चले लेखनी अनवरत मेरी माए। हे श्वेत वसना हे शुभ्र वर्णा, सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। सजे सुर कोई ताल तुम बिन नहीं माँ। धन्यवाद आप सभी का। भक्ति की बात चल रही है, मैं एक भक्ति गीत एक और प्रस्तुत कर रही हूँ। अभी अभी रामनवमी पूरा हुआ, रामनवमी का समय था, पवित्र पावन रामनवमी का दिन चल रहा था, उसी समय मैंने एक रचना की थी भगवान राम पर। तो मैं आज भगवान राम पर एक अपनी रचना प्रस्तुत कर रही हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर। राम के बिना कोई काम कब हुआ, राम के बिना कोई काम कब हुआ। जीवन आधार बस राम नाम का, राम के बिना कोई काम कब हुआ। राम के बिना रोम रोम में राम बसे जब, रोम रोम में राम बसे जब। जन जन के सब काज सधे तब, जन जन के सब काज सधे तब। जिसने जाना ये रहस्य उसका कल्याण हुआ। राम के बिना कोई काम कब हुआ, राम के बिना कोई काम कब हुआ। जीवन आधार एक राम नाम का, राम के बिना कोई काम कब हुआ। राम के बिना कर्म के पथ पर हरदम चलना, कर्म के पथ पर हरदम चलना। सुख आए या दुख ना रुकना,
सुख आए ना दुख या दुख ना रुकना, मन में रख विश्वास एक राम नाम का, मन में रख विश्वास एक राम नाम का, मन में रख विश्वास एक राम नाम का, जीवन आधार एक राम नाम का, राम के बिना कष्टों को हरने वाले ने कितने कष्ट सहे, कष्टों को हरने वाले ने कितने कष्ट सहे, तीनों लोक के स्वामी पर्लकुटी में रहे, धर्म की रक्षा खातिर, धर्म की रक्षा खातिर प्रभु ने काज ये किया, धर्म की रक्षा खातिर प्रभु ने त्याग सब किया, जीवन आधार बस राम नाम का, राम के बिना कोई काम कब हुआ, राम के बिना अब मैं एक नई रचना मैं एक रचना प्रस्तुत कर रही हूँ जिसमें मैंने एक ऐसे दीप जलाने की चेष्टा की, ऐसा दीप जलाना चाहती हूँ जो समाज से कल्याण के लिए हो, सबके हित के लिए हो, सबके भले के लिए दीप जले, तो सबका सुख सबके खुशियों के लिए मैं एक दीप जलाने की बात कर रही हूँ अपनी इस रचना में। तो मैं प्रस्तुत कर रही हूँ दीप शीर्षक से, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसे जल, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, जन जन के हित हो प्रतिपल, दीप मेरे तू ऐसे जल, दीप मेरे तू ऐसे जल। आगे की लाइन, आतंकी बम विस्फोट की भेंट चढ़ गए कितने सैनिक, कायरता अपनी दिखलाई ऐसी पड़ोसी देश ने थी, याद जो उनकी आ जाती है, याद जो उनकी आ जाती है, आंखें अपनी होती नम, आंखें अपनी होती नम, उन अमर शहीदों की समाधि पर, अमर शहीदों की समाधि पर, अमर ज्योति के जैसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, हो प्रतिपल ऐसे जल, दीप मेरे तू ऐसे जल। कोरोना के कहर ने रोजी रोटी की राहें बंद, कोरोना के कहर ने, कोरोना ने कहर जुठाया, हुई रोजी रोटी की राहें बंद, पैदल पैदल घर को चले वो, और राहों में गए गुजर, पैदल पैदल घर को चले वो, और राहों में गए गुजर, उन अतृप्त आत्माओं की राह में, उन अतृप्त आत्माओं की राह में, श्राद्ध दीपक जैसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल,
दीप मेरे तू ऐसा जल, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, जन जन के हित हो प्रतिपल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल। अभिलाषा के पंख लगा कर बच्चे जा विदेश बसे, रो रो बूढ़ी आँखों के सपने सारे रीत गए, उन सुनी आँखों में तू, उन सुनी आँखों में तू आशा ज्योति जैसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल। मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, जन जन के हित हो प्रतिपल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल। माटी संग माटी बन के जो दीप उजाले के गढ़ते, और अमावस उनके जीवन के न कभी खत्म हुए, और अमावस उनके जीवन के न कभी खत्म हुए, अवसाद भरे उनके जीवन में, अवसाद भरे उनके जीवन में, नव प्रभात के जैसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल। मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, मेरे भी कुछ कर्म समर्पित, जन जन के हित हो प्रतिपल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल, दीप मेरे तू ऐसा जल। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आगे की इस प्रश्न प्रस्तुत कर रही हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत आभार। आप लोग मन से जुड़ रहे हैं, मेरा उत्साह वर्धन कर रहे हैं। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। मैं आगे की रचना प्रस्तुत कर रही हूँ। आदरणीय राम भगत नेगी जी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपने मुझे एक सुअवसर दिया इस मंच पर अपनी लाइव प्रस्तुति के लिए। मैं बहुत बहुत आभारी हूँ आपका, बहुत बहुत धन्यवाद है आपका। अब मैं एक कुछ अलग रचनाएं मैं सुना रही हूँ। मैं अपनी और रचना प्रस्तुत कर रही हूँ। बहुत वक्त पर मैं अपनी रचना आखिर अगली रचना मैं अपनी वक्त पर मैंने लिखी है। वक्त हमें वक्त की कदर करनी चाहिए, वक्त के साथ चलनी चाहिए। वक्त आगे बढ़ जाता है, इंसान रुक जाए तो भी वक्त तो चलता रहता है। वक्त आगे चला जाता है, इंसान अपने रुक जाता है इंसान तो वक्त उसके साथ नहीं रुकता, वक्त तो चलता ही रहता है। मैंने लिखा है वक्त पे, शीर्षक है वक्त। वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा। वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा।
आप भले रुक जाए, वक्त आपके लिए नहीं रुकता, वक्त अनवरत चलता रहता है। लाख बहलाओगी दिल को मगर, लाख बहलाओगी दिल को मगर, दर्द दिल में समंदर सा रह जाएगा, दर्द दिल में समंदर सा रह जाएगा। वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा। जो किनारे खड़े हैं उन्हें क्या पता, जो किनारे खड़े हैं उन्हें क्या पता, डूबने वाला मोती भी पा जाएगा। जो गहरे पानी पैट उसे मिल जाता, जो गहराई में जाएगा उसी को रत्न मिलेंगे, उसी को खजाने मिलेंगे। जो किनारे खड़े रहेंगे डर बस उनको कुछ नहीं मिलने वाला है। तो चुनौतियों से घबराना ही नहीं है, हमें आगे बढ़ते जाना है। जो किनारे खड़े हैं उन्हें क्या पता, डूबने वाला मोती भी पा जाएगा। जब तक चुनौतियों का सामना हम नहीं करेंगे तब तक हमें कुछ नहीं मिलने वाला है। आसानी से सब कुछ नहीं मिल जाता है, हमें मेहनत करनी पड़ती है। जी सॉरी सर, बार बार किसी का फोन आ जा रहा है। जो किनारे खड़े हैं उन्हें क्या पता, डूबने वाला मोती भी पा जाएगा, डूबने वाला मोती भी पा जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आपका। डूबने वाला मोती भी पा जाएगा, वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा। दृष्टि हो लक्ष्य पर मुखरित हो आत्मबल, दृष्टि हो लक्ष्य पर मुखरित हो आत्मबल, आसमां में वही परचम लहराएगा, आसमां में वही परचम लहराएगा। वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा। है समय का बड़ा खेल ऐसा, है समय का बड़ा खेल ऐसा, कहीं मरुथल कहीं पे भंवर आएगा, कहीं मरुथल कहीं पे भंवर आएगा। वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा। वक्त कैसा भी हो राह में ना रुको, वक्त कैसा भी हो बस कदम ना डिगे, वक्त अनुकूल एक दिन हो जाएगा। वक्त कैसा भी हो, वक्त कैसा भी हो बस कदम ना डिगे, वक्त अनुकूल एक दिन हो जाएगा, वक्त अनुकूल एक दिन हो जाएगा। वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़कर वक्त आगे निकल जाएगा। रह गए राग अनुराग में लिप्त जो, रह गए राग अनुराग में लिप्त जो, सार जीवन का कैसे समझ आएगा,
सार जीवन का कैसे समझ आएगा, वक्त के साथ हम जो अगर ना चले, छोड़ कर वक्त आगे निकल जाएगा, छोड़ कर वक्त आगे निकल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आगे की रचनाएं प्रस्तुत कर रही हूँ आपके समक्ष। बहुत सुंदर कार्यक्रम, बहुत सुंदर मौका मिला है मुझे अपनी रचनाओं को प्रस्तुत करने का। बहुत सुंदर मंच है मेरे लिए। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। मैं एक रचना अपनी प्रकृति पर बोलती हूँ। आजकल प्रकृति पर मेरी रचना, आज प्रकृति पर इस समय एक रचना मैं अपनी प्रकृति पर बोल रही हूँ। प्रकृति का हमें, पर्यावरण का हमें बहुत ख्याल रखना है। वृक्ष पौधे हमारे लिए जीवन है, हमारे लिए जीवनदायिनी है। ये पेड़ पौधे, ये प्रकृति से ही हम सुरक्षित हैं। हमारी हमारे पर्यावरण की सुंदरता इन्हीं से है। हमें प्रकृति का ख्याल रखना है, प्रकृति का बहुत ख्याल रखना है हमें। मैं अपनी रचना प्रस्तुत कर रही हूँ। मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा, सुंदर हरी भरी वादी हूँ। मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा, सुंदर हरी भरी वादी हूँ। उद्विग्न आहत मन की तेरे बन जाती हूँ, मरहम ही मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा, सुंदर हरी भरी वादी मैं। मेरे झरनों की सरगम को सुन, सजे होठों पे तेरे गीत हैं। हमारी सुंदरता, हमारे जीवन की सुंदरता प्रकृति से ही है। हमारे पर्यावरण की खूबसूरती प्रकृति से ही है। मेरे झरनों की सरगम को सुन, सजे होठों पे तेरे गीत हैं। मेरी सुषमा निरख निरख तेरे हृदय ने कविता सहज कहे, मेरी सुषमा निरख निरख तेरे हृदय ने कविता सहज कहे। उपमा नहीं अनुपम हूँ मैं, उपमा नहीं अनुपम हूँ मैं, ये बात तुमने भी मानी है। उपमा नहीं अनुपम हूँ मैं, ये बात तुमने भी मानी है। मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा, सुंदर हरी भरी वादी मैं। बारिश की बूंदों से सजी मैं, पत्ता पत्ता निखर गई। बारिश की बूंदों से सजी मैं, पत्ता पत्ता निखर गई। मैं सजी श्रृंगार मिला तुम्हें, मैं निराग तुम में प्रणय भरी। मैं निराग तुम में प्रणय भरी, ये कहा नहीं, ये कहा नहीं कभी, मगर मुझसे ही तेरी बहार है। ये कहा नहीं है कभी, मगर मुझसे ही तेरी बहार है। मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा, सुंदर हरी भरी वादी मैं।
अब देखिए प्रकृति शिकायत भी कर रही है, प्रकृति अब शिकायत कर रही है। क्या शिकायत कर रही है? पीड़ाएं पाकर भी वह तुमसे उमगी उमग मिलती रही, उपकरण उगले विष तेरे हुई कांति मेरी मलिन सी, उपकरण उगले विष तेरे हुई कांति मेरी मलिन सी, पीड़ाएं पाकर भी मैं तुमसे उमगी उमग मिलती रही, फिर भी ख्याल रहा तेरा, फिर भी ख्याल तेरा रहा, इसलिए सब स्वीकार है, फिर भी ख्याल रहा तेरा, इसलिए सब स्वीकार है। मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा सुंदर हरी भरी वादी में, तेरे पाप विष को समेट मैं सिंधु द्वार भी गई, तेरे पाप विष को समेट मैं सिंधु द्वार भी गई, पर तुम न सुधरे हे मनुज मुझे कर रहे अब भी दूषित, पर तुम न सुधरे हे मनुज मुझे कर रहे अब भी दूषित, नहीं आज भी तुमको लगी, नहीं आज भी तुमको लगी मेरे दुखित मन की थाह है, नहीं आज भी तुमको लगी मेरे दुखित मन की थाह है। मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा सुंदर हरी भरी वादी में, मैं सिंधु जैसी सरल नहीं और नील कंठ भी मैं नहीं, मैं सिंधु जैसी सरल नहीं और नील कंठ भी मैं नहीं, कैसे करूँ कितना सहन सुधरो यही चेतावनी, कैसे करूँ कितना सहन सुधरो यही चेतावनी, वरना भुगतना है तुम्हें, वरना भुगतना है तुम्हें, परिणाम कुछ ज्यादा ही है, वरना भुगतना है तुम्हें परिणाम कुछ ज्यादा ही है। मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा सुंदर हरी भरी वादी में, मैं प्रकृति हूँ कोमल मन मेरा सुंदर हरी भरी वादी में। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आप सभी का, आप सब लोग जुड़ रहे हैं इस मंच से, मेरा उत्साह वर्धन कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत आभारी हूँ मैं आपकी, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अब मैं एक आगे की रचना अपनी प्रस्तुत कर रही हूँ। अब एक रचना अपनी प्रस्तुत कर रही हूँ, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग जुड़े हैं इस मंच से और मेरी रचना, मेरी रचनाएं, मेरे द्वारा मेरी प्रस्तुति पर मेरा उत्साह वर्धन कर रहे हैं, इसके लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ आप सभी की, बहुत बहुत आभारी हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।
बहुत बहुत आभार सर आपका। रचनाएं तो बहुत सी हैं लेकिन कौन सा सुनाओ ये सोचती हूँ, कौन सा बहुत अच्छा हो वही सुनाओ मैं। चलिए मैं एक रचना अपनी फागुन पर मैंने लिखी थी, फागुन बसंत पर मैंने लिखी थी, मैं उसी रचना को आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। थोड़ा सा माहौल हल्का हो जाए तो मैं अपनी पसंद पर अपनी एक रचना प्रस्तुत कर रही हूँ। फागुन का संदेशा लेकर ऋत बसंत ये आया, फागुन का संदेशा लेकर ऋत बसंत ये आया, फूली सरसों महुआ महके आम लगे बौराया, डाली डाली पे कोयल गीत सगुन के गाए, डाली डाली पे कोयल गीत सगुन के गाए, फूल फूल मकरंद चुराता, फूल फूल मकरंद चुराता, भंवरा गुन गुन गाए कि आया ऋत मन भावन, ये लागे सब नवल नवल कि आया ऋत मन भावन, लागे सब नवल नवल। अल्हड़पन में पवन पुरवाई खेले जब अट खेली, गेहूं की बाली तब सर से बरसे कुमकुम रोली, धरती अंबर एक हो जाए, धरती अंबर एक हो जाए, ऐसे उड़े रंग रोली, नीले नीले अंबर पे, नीले नीले अंबर पे छाया रंग होली कि आया ऋत मन भावन, लागे सब नवल नवल। फूलों में फागुन रस भर कर, फूलों में फागुन रंग भर कर लाया माह बसंती, भई गुलाबी धानी चूनर और भई सतरंगी, कानों में कुछ कह जाती है मीठे बोल है उसके, कानों में कुछ कह जाती है मीठे बोल है उसके, मैं अपलक सी रह जाती हूँ, मैं अपलक सी रह जाती हूँ, शुभ आगमन हो तेरे कि आया ऋत मन भावन, लागे सब नवल नवल। याद आ रहा गांव का बसंत मन में कसक रह जाए, कितने बेफिक्री के दिन थे भूले नहीं भुलाए, टेढ़ी मेढ़ी पगडंडी पे नंगे पांव वो चला, टेढ़ी मेढ़ी पगडंडी पे नंगे पांव वो चला, डाल दुपट्टा गले हाथ के, डाल दुपट्टा गले हाथ के, पंख फैलाए उड़ना के आया ऋत मन भावन, लागे सब नवल नवल कि आया ऋत मन भावन, तो लागे सब नवल नवल। मैं एक रचना गांव के किसानों पर लिखी है मैंने, वो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। आज हमारे गांव के देवता छोटे किसानों को जिस तरह कम पैदावार व उचित मुनाफा न मिलने की वजह से गांव छोड़कर शहर की ओर जाना पड़ रहा है, मजदूरी करनी पड़ रही है, उसी को चित्रित करती हुई मेरी ये रचना है, तो सुनिएगा। गांव के देवता गांव को छोड़कर, किसान गांव के देवता है,
उन्हीं से हमें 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 उन्हीं की मेहनत से, उन्हीं के परिश्रम से हम आज रोटी खा रहे हैं, रोटी मिल रही है हमें, उन्हीं की परिश्रम का फल है कि हम लोग शहरों में सुखी हैं, भोजन प्राप्त कर रहे हैं। लेकिन मेहनत, असली मेहनत तो उनका होता है, और उन्हें क्या मिल रहा है। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहरों के मैखाने में शरण ले रहे। उचित पैदावार ना मिलने से, उचित उन्हें मूल्य ना मिलने से वो खेती पर उनकी अरुचि हो रही है और वो शहर की तरफ मजदूरी के लिए निकल रहे हैं। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहरों के मैखाने में शरण ले रहे। झोपड़ी में खाली बर्तन राह तकते रहे, झोपड़ी में खाली बर्तन राह तकते रहे। अन्न महलों के हाथों खरीदे गए, अन्न महलों के हाथों खरीदे गए। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहरों के मैखाने में शरण ले रहे। दो दो चार के नियम की धज्जियां उड़ गई, दो दो चार के नियम की धज्जियां उड़ गई। दो दो पांच के नियम पे सब बिक गए, दो दो पांच के नियम पे सब बिक गए। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहरों के मैखाने में शरण ले रहे। जिसने पैदा किया जिसने की परवरिश। अन्न के लिए कहा जा रहा है, अनाज किसने उगाया, किसानों ने उगाया। जिसने पैदा किया जिसने की परवरिश, जिसने देखभाल की उसकी। जिसने पैदा किया जिसने की परवरिश, उनके हाथों में आए बस भूने चने। उनके हाथों में आए बस भूने चने। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहरों के मैखाने में शरण ले रहे। लहलहाती थी उनके खेतों में जब वो, लहलहाती थी उनके खेतों में जब वो। सुंदर सपने सजोते नयन उनके थे, सुंदर सपने सजोते नयन उनके थे। वो पसीने से सिंचित अनमोल अन्न, वो पसीने से सिंचित अनमोल अन्न। मुट्ठी भर सिक्कों में खरीदे गए, मुट्ठी भर सिक्कों में खरीदे गए। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहर के मैखानों में शरण ले रहे। भूख की विकलता ने किया यूं विकल, भूख की विकलता ने किया यूं विकल। जूठे बर्तन में निवाले लगे ढूंढने, जूठे बर्तनों में निवाले लगे ढूंढने। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहर के मैखानों में शरण ले रहे। ले हथौड़ी वो पत्थर रहे तोड़ते, लहलहाते हुए खेत को छोड़कर, लहलहाते हुए खेत को छोड़कर। ले हथौड़ी वो पत्थर रहे तोड़ते, ले हथौड़ी वो पत्थर रहे तोड़ते।
गांव के देवता गांव को छोड़कर शहर के मैखानों में शरण ले रहे। गांव के देवता गांव को छोड़कर शहर के मैखाने में शरण ले रहे। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। अभी 5 मिनट शेष है, मैं एक रचना और पढ़ देती हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत आभार, आप लोग जुड़ रहे हैं इस मंच से, आप मेरा उत्साह वर्धन कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत आभार। मैं एक छोटी सी रचना आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक महामना मदन मोहन मालवीय जी पर मेरी एक रचना। मैं काशी में रहती हूँ, इसलिए मैंने महामना पर अपनी एक रचना प्रस्तुत कर रही हूँ। पच्चीस तारीख पर्व बड़ा सुसंयोग दिसंबर माह, देश में दो दो लाल हुए, एक अटल एक महामना। एक ही दिन दो महान विभूतियों का जन्म हुआ, एक हमारे प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी और दूसरे हमारे महामना मदन मोहन मालवीय जी का जन्म एक ही तिथि 25 दिसंबर को हुआ था। 25 तारीख पर्व बड़ा सुसंयोग दिसंबर माह, देश में दो दो लाल हुए, एक अटल एक महामना, एक अटल एक महामना। 25 तारीख पर्व बड़ा। अब मैं पंडित जी के बारे में, मोहन मालवीय जी के बारे में आगे लाइन में बोल रही हूँ। माघ का मेला नन्हा बालक अद्भुत क्षमता सबने देखी, माघ का मेला नन्हा बालक अद्भुत क्षमता सबने देखी, सस्वर पाठ किए घंटे भर, श्लोक उन्हीं थे याद सभी। ऐसे अद्भुत अद्वितीय बालक रहे हमारे महामना। 25 तारीख पर्व बड़ा सुसंयोग दिसंबर माह, बेबा की ईमानदारी स्पष्ट वादिता जिन के गुण, महामना की महिमा के गुणगान के लिए शब्द है कम। भारत के सच्चे सपूत माँ भारती के आन शान। 25 तारीख पर्व बड़ा सुसंयोग दिसंबर माह, मकरंद नाम से कविताएं लिख, जन चेतना किए जागृत, मकरंद नाम से कविताएं लिख, जन चेतना किए जागृत, तारण हार गरीबों के दुख दर्द में साथी थे सबके, तारण हार गरीबों के वो दुख दर्द में साथी थे सबके। हर हिंदुस्तानी शिक्षित हो अपने दृढ़ संकल्प लिया, आपने दृढ़ संकल्प लिया। 25 तारीख पर्व बड़ा सुसंयोग दिसंबर माह। आखिरी लाइन
आजादी तो मिल जाएगी, कैसे हटेगी अज्ञानता। आजादी तो मिल जाएगी, कैसे हटेगी अज्ञानता। जब तक शिक्षित हो नहीं जाता देश का बच्चा बच्चा, जब तक शिक्षित हो नहीं जाता देश का हर बच्चा बच्चा। शिक्षा दान है दान बड़ा, शिक्षा दान है दान बड़ा। हो संकल्प पूर्ण अपना, हो संकल्प पूर्ण अपना। 25 तारीख पर्व बड़ा, सुसंयोग दिसंबर माह। 25 तारीख पर्व बड़ा, 25 तारीख पर्व बड़ा। यानी टाइम तो पूरा हो चुका है, लेकिन मैं टाइम पूरा हो चुका है, मैं अब अपनी प्रस्तुति कुछ विराम देती हूँ। बहुत बहुत आभार आप सभी का। आदरणीय कवि राम भगत नेगी सर का बहुत बहुत आभार, आपने मुझे मंच उपलब्ध कराया एकल काव्य पाठ के लिए, इसके लिए मैं आपकी बहुत बहुत आभारी हूँ सर। बहुत बहुत धन्यवाद सभी आदरणीय विद्वजनों का, सभी का बहुत बहुत आभार। आप लोग मुझे सुन रहे थे, आप लोग ने मेरा उत्साहवर्धन किया, इसके लिए मैं आभारी हूँ, हृदय से धन्यवाद।